चारों नाजुल है, ये एक इधर है, 3 इस साइड है। और चलिए इसको लगाते हैं, आपको दिखा देते हैं बहुत अच्छे से कैसे लगाया जाता है। चलिए ये थोड़ा सा ग्रीस लगाते हैं, हल्का सा एकदम। ये देखिए ग्रीस लगा दिया गया है। और ये देखिए इसमें जो वाशर होता है उसको लगाया जाता है। उसके बाद देखिए कैसे फिटिंग की जाएगी। ये देखिए इसमें होल है ना, इसमें अच्छे से फिटिंग किया जा रहा है, बहुत ही अच्छे से सफाई के साथ। ये हमारी एक नाजुल